No, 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 no. Sorry. Sorry, Chinti. Sorry. छींक आ रही है मुझे। तुझे बहुत छींक आ रही है ना? 3 बार छींका तूने मेरे मुंह पे, ठीक है? तुझे भी बताती हूँ मैं, रुक जा। ये ले रुमाल रोगे से ना छींकने से पहले रुमाल यूज कर लियो, समझ आई? मैं तो प्रैंक कर रहा था, ये स्प्रे कर रहा था। तूने तो मेरे को सच मुझे गीला कर दिया। छींक छींक के थूक थूक के। सॉरी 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 चिंटू, सॉरी सॉरी। मुंह साफ कर मेरा अब। जाके ना बाथरूम में मुंह धो ले अपना, आया बड़ा मुंह साफ करवाने वाला। अगर मिले